तो विपक्षी पार्टियों से लगातार जो नेता है वो बीजेपी में आ रहे हैं, चाहे वो विधायक हो, पूर्व सांसद हो, इनके आने का सिलसिला लगातार जारी है। इसी से उत्साहित है मुख्यमंत्री मनोहर लाल और जनता को संबोधित करते हुए उन्होंने सीधे तौर पर विपक्षी पार्टियों पर तंज कसे, निशाने साधे और यह भी कह दिया कि जो दल बदल कर बीजेपी में आए हैं वो विचारधारा बदल लें। बीजेपी लोकसभा चुनाव के बाद तेज रफ्तार के साथ विधानसभा चुनाव की ओर बढ़ रही है। लोकसभा में क्लीन स्वीप के बाद विपक्षी पार्टी के नेताओं का बीजेपी में शामिल होने का सिलसिला जारी है। बीजेपी जीत को लेकर भी आश्वस्त दिखाई दे रही है। 75+ के नारे के साथ बीजेपी मैदान में है। बाकी पार्टियों के मुकाबले बीजेपी का कुनबा भी लगातार बढ़ता जा रहा है। नए लोगों की पार्टी में आने के बाद पार्टी के पुराने लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। ये तो सीएम पहले भी कह चुके हैं। अब एक बार फिर से उनकी ओर से ये कहा गया है कि सामने वालों के घर खाली हो रहे हैं और बीजेपी का कुनबा लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में बीजेपी में आने वाले विपक्षी पार्टी के नेताओं को बीजेपी की विचारधारा को समझना होगा। अच्छे नेता के साथ लग जाओ तो कुछ लोग चुप करके कान में कह जाते हैं कि भाई और कहां से नेता लाएं, आप ही हमें अपने साथ लगा लो। मैंने कहा जाओ, आ रहे हैं, बहुत आ रहे हैं। धीरे धीरे सामने घर खाली हो रहे हैं, चाहे वो इनेलो के हों और चाहे कांग्रेस के हों। हमारा हृदय बड़ा है, बड़े हृदय में साथ लेके चलेंगे, उनको भी बराबर का सम्मान देंगे और उनको भी आने के बाद कहेंगे भाई आने के बाद पहले भाजपा समझो, भाजपा की कार्य पद्धति समझो, विचारधारा समझो। यहां घर भरने वाले वो काम नहीं है, लद गए वो दिन। तो इसलिए मित्रों, सारे देश में यह वातावरण बन रहा है और सारे देश में आज भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ रही है, लगातार आगे बढ़ रही है। क्योंकि मौजूदा विधायक, सांसद, पूर्व विधायक से लेकर बाकी पार्टियों के नेता बीजेपी का दामन थाम चुके हैं। बीजेपी नेताओं की ओर से कई बार कहा गया है कि किसी को भी किसी भी तरह का वायदा नहीं किया गया है और न ही किसी को टिकट का भरोसा दिया गया है। जिसको पार्टी की रीति नीति में विश्वास है वो पार्टी से जुड़ सकता है। कुल मिलाकर बीजेपी का सदस्यता अभियान भी जारी है। लेकिन अपनी पार्टी छोड़कर बीजेपी में जाने वालों का राजनीतिक भविष्य क्या होगा, ये अपने आप एक बड़ा सवाल है। इसके अलावा टिकट की उम्मीद के साथ बीजेपी में शामिल होने वाले नेताओं को टिकट न मिलने की स्थिति में टिकट बंटवारे के वक्त गुटबाजी भी पार्टी के लिए बड़ी चुनौती बन सकती है। 3 खबरें अभी तक, तो इसी पर चर्चा करेंगे कि आखिरकार ये बीजेपी की विचारधारा है क्या, जो समझने की जरूरत है दल बदल नेताओं को जो कि बीजेपी में फिलहाल आ चुके हैं। और इसके अलावा बड़े सवाल ये भी हैं कि मुख्यमंत्री उत्साहित होकर इस तरह की बातें आप क्यों कर रहे हैं, क्यों वो सीधे तौर पर कह रहे हैं कि जो भी नेता विपक्षी पार्टियों से यानी कि सामने वाली पार्टियों से बीजेपी में आ रहे हैं उनको बीजेपी को समझना जरूरी हो जाएगा। इसी पर चर्चा करेंगे। परिचय मेहमानों का करवा देते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जेजेपी के प्रवक्ता भाग सिंह दमदमा साहब, इसके अलावा वरिष्ठ पत्रकार हैं केसी मलकानिया साहब, बीजेपी के प्रवक्ता रविंद्र ढुल साहब हमारे साथ जुड़ेंगे। इसके अलावा हमारे साथ कांग्रेस के प्रवक्ता जेडी सिंह साहब फोन लाइन पर मौजूद है। इनेलो के प्रवक्ता डॉक्टर सतबीर सैनी भी हमारे साथ कुछ ही देर में जुड़ने वाले हैं। लेकिन इससे पहले कि बीजेपी से पहला सवाल हो, मैं पहला सवाल कांग्रेस से करना चाहूंगा। जेडी साहब, दुख तो बहुत होता होगा जब किसी पार्टी से या आपकी पार्टी से कोई नेता दूसरी पार्टी में जाता हो, लेकिन विचारधारा समझने वाली बात कहां से हो जाती है? क्या आपकी पार्टी में भी ऐसा कहा जाता है कि कांग्रेस को समझो? देखिए, ऐसा है कमल जी, सबसे पहले तो मैं आपको और आपके सभी दर्शकों को और यहाँ मौजूद पैनल को सबको नमस्कार करता हूँ जी। मैं आपकी जो ये बात है इसके ऊपर एक बात कहनी चाहूंगा कि कांग्रेस को जो लोग छोड़ करके बीजेपी में जा रहे हैं वो दरअसल कांग्रेसी थे ही नहीं। वो केवल कुछ लोग लालची किस्म के लोग थे जिन्होंने कांग्रेस को यहाँ गंदा किया हुआ था और अब वो जो है वो मछलियां जो है वो उस तालाब में चली गई हैं और उनका मेल भी उन्हीं के साथ है, क्योंकि वो तो सारे जितने भारतीय जनता पार्टी के पास जितने नेता है वो उनका अपना कौन है? उनका अपना तो कोई भी नहीं है। सारे बाहर के हैं और सारे जो लोग इधर उधर से गए हुए हैं और जो लोग अपना वर्चस्व अपने सारे हरियाणा में खत्म हो चुका जिनका वर्चस्व, वो लोग जो है कांग्रेस का नाम लेकर के कि हम कांग्रेस पार्टी छोड़ करके जा रहे हैं और कांग्रेस छोड़ करके वहां गए हैं। कोई हो सकता है इक्का दुक्का आदमी गए हैं, परंतु वो ही लोग गए हैं जिनको सत्ता का लालच है। अच्छा।
जो लोग क्रांतिकारी विचारधारा और के जो हैं, दूसरी जो पार्टी सरकार के छोड़कर साथ कांग्रेस लड़ने में का आते हैं उनको लेकर क्या कहेंगे? क्या वो कांग्रेसी थे जो दूसरी पार्टी में थे और उनको आप अपने पास ला नहीं पाए थे समय अनुसार? देखिए, ऐसा है, जो आदमी कांग्रेस में आता है हाँ। वो तभी आता है जब वो कांग्रेस की विचारधारा को बड़ी अच्छी तरह समझ लेता है। अभी मुख्यमंत्री जी ने जैसे कहा है कि बीजेपी में आ जाओ, आने के बाद विचारधारा समझो। हम ये कहते हैं कि कांग्रेस में तो जो आदमी आता है वो कांग्रेस की विचारधारा से प्रभावित होकर आता है। वो सत्ता का जो इनका जो एक कैडर है कि आज सत्ता में जाने के लिए वो लोग उत्सुक हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि उनके मुंह के ऊपर आने वाले समय में जनता जो है वो उन लोगों से नाराज है लोग। नहीं, आप पर आरोप भी लगते हैं ना कि आप एक कहते हैं ना कि एक जाति विशेष की राजनीति करना या फिर मुस्लिम समुदाय को लेकर राजनीति करना, तुष्टीकरण के आरोप लगते हैं। आप इस तरह की राजनीति करते हैं और बीजेपी कहते हैं कि हम तो सबका विकास सबका साथ की बात करते हैं। अरे देखिए जनाब, मैं तो इतनी सी बात ही कहना चाहूंगा कि मेरे को एक ऐसा सारे हरियाणा के अंदर उदाहरण बता दो जिसमें कोई एक जाति या दूसरी जाति की कभी कोई बात हुई हो। अब तो पहली बार मैंने अपनी जब से मैंने होश संभाला है, पहली बार ऐसा हुआ है कि हमने दंगे देखे हैं हरियाणा में। आज तक हमने दंगे नहीं देखे हरियाणा में, और जाति विशेष का तो यहाँ पता ही नहीं लोगों का। अब हमारा गांव है, मैं खुद गांव की पृष्ठभूमि से, शहर के अंदर मैं पढ़ा लिखा बड़ा हुआ हूँ और हमारे सारे दोस्त सारी जातियों से हैं। हमारा तो आपस में कोई मामला ही नहीं इस तरह का, ना कभी हुआ है। लेकिन अब जरूर होना शुरू हो गया था पीछे, लेकिन लोग इस चीज को समझ चुके हैं। और इस पर भी बातचीत करेंगे, जबकि बीजेपी कहती है कि आप सारा करा धरा आपका ही है। चलिए इस पर हम चर्चा आगे करेंगे, लेकिन फिलहाल भाग सिंह जी आपसे ये पूछना चाहूंगा सर, आप भी ऐसी पार्टी से हैं जिस पर आरोप लगते रहे हैं और बीजेपी भी कहती है कि जो पार्टी टूटी है और उसके बाद नई पार्टी बनी है, उनकी विचारधारा ये थी कि वो एक विशेष जाति को लेकर ही राजनीति करते थे और उनके पक्ष में ही बातें करते रहते थे। और हम बात करते हैं सबका साथ सबका विकास की, जैसे कि मैंने कांग्रेस के प्रवक्ता से भी यही सवाल किया। देखिए, धन्यवाद कमल जी। सबसे पहले तो मैं प्रदेशवासियों को गुरु पूर्णिमा की बधाई देता हूं, गुरुजनों के सम्मान के उपलक्ष्य में। जैसा कि आपने अभी जाति आधारित बात की है, तो मेरे पास इतने उदाहरण है भारतीय जनता पार्टी के बारे में भी कि जो कभी किसी पार्टी के ऊपर आरोप लगाते थे जातिवाद का, आज वो खुद एक जाति के रंग में रंगी हुई है। और इस बारे हम पहले भी कई बार चर्चा कर चुके हैं। तो उस एक जाति को ही जो 2 या 3% है उसको प्रतिनिधित्व दिया गया है और वो आंकड़ों के साथ है। आज सरकार को हमने चैलेंज भी किया है कि एक जाति विशेष के ऊपर आप अन्य जातियों के ऊपर कितना सरकार के अंदर आपने जो चेयरमैनी देना है, पद देने हैं, इसके ऊपर आपने कितना दिया, आप उसका श्वेत पत्र जारी कर देना। जातियों को सबको सम्मान दिया है। सिर्फ एक जाति सबसे ज्यादा निकलकर बाहर आएगी जिसके लगभग 30 के लगभग पद दिए हैं, और वो आज किसी के ऊपर या कोई सवाल उठाएं जातिवाद के ऊपर, तो ये बड़ी बेईमानी होगी। देखिए, जननायक जनता पार्टी का जो गठन हुआ, अभी 9 दिसंबर को हमारी पार्टी का 2018 को गठन हुआ पार्टी का, तो अभी इतने कम समय के अंदर आप देखिए कि पूरे प्रदेश के अंदर आज कांग्रेस पार्टी इस देश की सबसे पुरानी पार्टी मानी जाती है। और मैं बड़े उससे कह सकता हूं कि आज हरियाणा प्रदेश की यदि बात करें, कांग्रेस पार्टी के पास ना तो जिला अध्यक्ष हैं और ना ही ब्लॉक अध्यक्ष हैं और ना ही इनकी टीम है प्रदेश के अंदर। लेकिन जननायक जनता पार्टी ने 6 महीने 7 महीने के इस अंतराल के अंदर पूरे प्रदेश के अंदर सभी जिला अध्यक्ष बनाए हैं, सभी प्रकोष्ठों के अध्यक्ष बनाए गए हैं, प्रवक्ता के तौर पर बनाए गए हैं, प्रभारी लगाए गए हैं, संयोजक के तौर पे जहां लगते हैं वह संयोजक लगाए। हमने अपना संगठन का काम पूरा किया है। रही बात एक सवाल जिसके ऊपर आज विषय है दल बदलना और आना और जाना, देखिए ये हर व्यक्ति का अपना अधिकार है और संवैधानिक अधिकार है। जहां व्यक्ति को लगता है कि शायद मैं यहाँ अच्छे से, तकरीबन सभी की बात ये होती है कि मैं घुटन महसूस कर रहा था, मैं देश की तरक्की देखना, यही जवाब होते हैं मिले जुले, लेकिन उसका एक अधिकार है। लेकिन सबसे बड़ी बात आती है कि वो अधिकार का प्रयोग किस क्षेत्र के अंदर कर रहे हैं। अब पार्टी छोड़कर जो भारतीय जनता पार्टी में आज जा रहे हैं, यही दौर कभी कांग्रेस पार्टी के पक्ष में था जब 425 के लगभग कांग्रेस पार्टी ने सीटें जीती थी। और आप ये देखिए कि आज भारतीय जनता पार्टी में जो लोग जा रहे हैं, मैं हाल बताना चाहता हूं कि कोई भी सदस्य नहीं था। शायद कांग्रेस पार्टी ने 2 MP की सीट खाली कराकर उनको संसद भेजने का काम किया ताकि विपक्ष के रूप में तो वहां बैठे। तो ये हालात होने के बावजूद आज भारतीय जनता पार्टी चढ़ाई में है, कांग्रेस बहुत डाउन में है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सदा यही रहेगा। आज भारतीय जनता पार्टी में जो लोग जा रहे हैं, आप चुनाव नजदीक आते हुए देखिए कि जिस स्पीड से भारतीय जनता पार्टी में जाना हुआ है, मैं कहता हूं उसके 3 या 4 गुना स्पीड से वापसी भी होगी, क्योंकि टिकटार्थी ही तकरीबन गए हैं। और एक हल्के से लगभग 5-5 जब टिकटार्थी हो जाएंगे, टिकट तो
एक को देंगे, या तो संगठन के व्यक्ति को देंगे ठीक है, या ये भी एक जो दल पहलू बदल है। कर ठीक है, आया। मलकानी साहब से पूछ लेते हैं। मलकानी साहब, सबसे पहले तो आप लगातार बीजेपी पर भी नजर बनाए रहते हैं, सभी पार्टियों पर नजर बनाए रहते हैं, ये विचारधारा बीजेपी की है क्या आज के स्थिति में? पहले तो राष्ट्रवाद की बात होती थी, आज भी होती है, लेकिन नैतिकता की बात होती थी, सकारात्मक पहलू की बात होती थी। आज की बीजेपी की विचारधारा कैसी है, जो समझना चाहिए जो दल बदल कर आ चुके हैं बीजेपी में? देखो, भाजपा जो है वो अपने आप को एक अलग किस्म की पार्टी मानती थी कि हम अनुशासन प्रिय हैं, हम में नैतिकता है, हम जो है देशभक्त हैं। और इस पार्टी को हमें समझना होगा कि ये पार्टी जो थी वो जनसंघ, जो राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की विचारधारा के साथ मिलती थी, वहाँ से आई थी। और इस पार्टी को बहुत सारे लोग निक्करधारियों की पार्टी विकार कहकर पुकारते थे। तो इसमें यह होता था, सवेरे शाखाएं लगती थी, लाठी चलाना, बयान करना और देशभक्ति की गीत गाना वगैरह समझाया जाता, देशभक्ति की पार्टी मानी जाती थी। उसके बाद आपातकाल हुआ। आपातकाल के बाद जो है पार्टी जो नए चुनाव आए, उसमें जयप्रकाश नारायण जी का आंदोलन आया और भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ। और उसके में मोरारजी देसाई जी आए, दूसरे आए, और वो पार्टी जनता पार्टी से भारतीय जनता पार्टी बनी। तो मुझे याद है जब भारतीय जनता पार्टी बनी थी। मूल सिद्धांत क्या क्या थे वो आप बताइए, पहले और आज में क्या फर्क है? आज में और पहले में तो नैतिकता थी। कोई जो विधायक था या जो था, पार्टी छोड़कर जाते बहुत कम थे। उनको सत्ता का लालच नहीं होता था, वो लोगों की सेवा और देशभक्ति की भावना होती थी। परंतु आज के दिन में जो राजनीति की एक व्यापार बन चुका है, पार्टी में दूसरे लोगों को लाना, ये नैतिकता से गिरी हुई बात है। क्योंकि जो विचारधारा बदल चुकी है। हाँ, विचारधारा बिल्कुल बदल चुकी है। मैं एक छोटा सा उदाहरण देना चाहता था कि जिसमें चौधरी देवीलाल जी थे, जनता पार्टी थे, तो भजन लाल जी काफ़ी सदस्यों को लेकर कांग्रेस में चले गए, वहाँ सरकार पलट गई। हिमाचल प्रदेश में शांता कुमार जी की सरकार थी, 2.5 साल चली। और 1979 में मुझे याद है एक बमसन कंस्टिट्यूंसी से रणजीत सिंह बरमाते थे, उसमें भी यही स्थिति थी कि इनके पास उम्मीदवारों की कमी थी। तो उस कर्मचारी नेता को इन्होंने टिकट दी और जीत गया। वो उपाध्यक्ष बन गया विधानसभा के उपाध्यक्ष बनने के बाद पार्टी में गड़बड़ हुई। उन्होंने 1979 की बात है, मेरे साथी उसी में गया था शिमले, तो इंटरव्यू लेने चला गया। तो मैंने पूछा, भाई वर्मा जी, ये पार्टी में उथल पुथल हो रही है क्या? कहता जी देखो, ये जनता पार्टी जो है नई पार्टी है। अच्छा। हम असली पार्टी के लोग हैं। अच्छा। ये जो जनता पार्टी में जनसंघ के लोग हैं ना, इनकी दाढ़ नहीं करती, इनकी विचारधारा नहीं मिलती। जैसे नई दुल्हन आती है और नए घर में आती है, सवाल है कि वो विचारधारा जो मिलती नहीं है, नहीं मिलती। जेजेपी की क्या है, इनेलो की क्या है और बीजेपी की क्या है? वही मैं बता रहा हूं। उसके बाद क्या किया, वो कुछ विधायकों को लेकर कांग्रेस में शामिल हो गया और उद्योग मंत्री बन गए। उसके बाद जनता ने आज तक ना वो विधायक बने ना मंत्री बने। तो उसमें लोगों में भी नैतिकता थी। वो दल बदलुओं को पसंद नहीं करते थे। हरियाणा में कई जगह थोक तौर पर दल बदल होता था, पर कई जगह जो जनता है ना, वो दल बदलुओं को मुंह नहीं लगाती। तो भाजपा में दल बदल को ज्यादा पहले प्रोत्साहन नहीं दिया जाता था, परंतु अब इनके पास तो लगता है भाई उम्मीदवारों की कमी है। ये कहते हैं सामने वाला जो जिताऊ उम्मीदवार है उसको इधर ले आओ, ताकि उसके पास तो उम्मीदवार नहीं रहेगा, हमारे पास जिताऊ उम्मीदवार हो। जो अनुशासन प्रिय पार्टी थी और नैतिकता वाली पार्टी थी, नैतिकता तो बिल्कुल खत्म हो गई है। अब तो कहता है भाई हमने जीतना है, पार्टी में बीजेपी में आ इसलिए रहे कि हमने राजनीति करनी है और जेडी सिंह जी के पास फिर से चलते हैं। जेडी सिंह जी, मुख्यमंत्री लगातार आरोप लगाते रहते कि भ्रष्टाचारी कांग्रेस है, इसके नेता हैं भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, जमानत पर इनके आका है, आला कमान है। तो ये जो बातें होती हैं उसी संदर्भ में इस तरह की बातें कही जाती हैं कि वो जो विचारधारा है भ्रष्टाचार की वो छोड़ दीजिए, बीजेपी में आइए और ईमानदार बन जाइए। क्या इस तरह देखें हम? जी बिल्कुल। और एक चीज और है कमल जी, इसके अंदर एक चीज और मैं कहनी चाहूंगा कि मेरे को नहीं लगता कि आज तक के इतिहास में कोई भी सत्ता के अंदर आसीन व्यक्ति ऐसा आरोप लगाए कि जी कांग्रेस ने भ्रष्टाचार किया था। अरे भाई, आप लोग 5 साल से सत्ता में बैठे हो, यही कहोगे बार बार कि भ्रष्टाचार हो गया, भ्रष्टाचार हो गया। अगर भ्रष्टाचार हुआ तो उस पर क्या कार्रवाई की आपने?
आज जनता जो है वो पीछे जो इनके 5 साल थे उसमें तो वो मान रहे थे, सुन रहे थे इनकी बात के पता नहीं क्या करेंगे और क्या होगा और पता नहीं कितने घोटाले हुए हैं वो पकड़े जाएंगे जी। लेकिन घोटाला हुआ ही नहीं। जगह जगह पे आप ये देखो 2G 3G स्कैम का जो आया था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्लीन चिटें दी है। और ये जो सारा मामला है, आपको एक और बताऊं कि कहीं ना कहीं इन्होंने जो दूसरी पार्टियों के नेता हैं उनमें कहीं कुछ नेताओं में डर भी दिखाया है। नहीं, राष्ट्रवाद की तो बात करते हैं ना बीजेपी की, हम राष्ट्रवादी हैं, हम देश पहले रखते हैं, और जबकि आप कांग्रेस पर लगातार आरोप लगते रहे हैं कि आप तो जम्मू कश्मीर को लेकर भी एक पेज छाप देते हैं और उसमें कहते हैं कि अफसपा भी हटा देंगे, इस तरह की बातें भी हुई है ना, आप लोगों को मालूम ही है चुनाव में। तो आपको कहीं ना कहीं ये जोड़ देते हैं आपके साथ कि आप राष्ट्रवादी नहीं है जबकि बीजेपी राष्ट्रवादी है। देखिए, ये सारी दुनिया और सारा देश जानता है कि भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रवाद के नाम पे राजनीति की है और राष्ट्र को इन्होंने कुछ भी समर्पित नहीं किया। आज तक का इतिहास उठा के देख लो, भारतीय जनता पार्टी जिस व्यक्ति महात्मा गांधी जी जैसे जो लोग जिनको अंग्रेजों ने धक्का मारा, ट्रेन में से नीचे गिरा दिया और उन्होंने आंदोलन खड़ा किया और आंदोलन खड़ा करके आजादी में अहम भूमिका निभाई, ये लोग उनके कातिलों को कहते हैं कि वो थे। तो मतलब इस तरह की जो बातें हैं इनकी, ये लोग डेमोक्रेटिक सिस्टम का नाजायज फायदा उठाने वाले लोग हैं, क्योंकि यहाँ बोलने वाले के ऊपर अंकुश लगाने वाला कोई नहीं है। ठीक है। और ये जो आजादी है बोलने की, ये मेरे को नहीं लगता कि एक मुख्यमंत्री जो प्रदेश के अंदर इस समय विराजमान हो वो ये बात कहे कि घोटाले हो गए पीछे। अगर भाई घोटाले हो गए तो सीधी सी बात है कि आपने क्या किया, आपको उन घोटालों को पर्दाफाश करते ठीक है, जनता के सामने लाते। ठीक है टेडी जी, मैं फिर से आपके पास आऊंगा। आपने फिर से बात दोहराई है, भ्रष्टाचार का आरोप जो आप पर लगाया जाता है बीजेपी की ओर से, उस पर आप जवाब दे रहे थे। सतबीर जी और साथ ही रविंद्र ढुल साहब हमारे साथ चर्चा में जुड़ चुके हैं। सतबीर जी इनेलो प्रवक्ता और साथ ही ढुल साहब बीजेपी प्रवक्ता। ढुल साहब, पहला सवाल आपसे होना था लेकिन चर्चा आगे बढ़ चुकी है, तो अब मैं आपसे सवाल करता हूं। सर, आप भी दल बदल कर आए हैं, इनेलो में थे, अब बीजेपी की विचारधारा से मेल खाते हैं या आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि मुख्यमंत्री साहब कहते हैं कि बीजेपी को समझना पड़ेगा जो नए नेता आ रहे हैं। देखिए, एक बात तो समझिए कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर मिक्सचर है दो चीजों का जी। एक तो जो पुराना जनसंघ था उसका, एक पुरानी जो जनता पार्टी थी उसकी, समाजवादी विचारधारा लेकिन राष्ट्रवाद के साथ। तो ये भारतीय जनता पार्टी है और निश्चित रूप से बड़े लंबे समय से हम लोग इस चीज को देख भी रहे हैं, ऑब्जर्व भी कर रहे हैं। तो इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है, कम से कम हमारे लिए इसको समझने के लिए निश्चित रूप से, क्योंकि गैर कांग्रेसी एक प्रकार से हमारा एक लंबा चौड़ा संघर्ष रहा है और भारतीय जनता पार्टी की बुनियाद जो है कांग्रेसवाद को जो है जड़ से खत्म करने की है। तो जहाँ तक बात हमारी यहाँ, तो हम तो एडजस्ट हो जाते हैं। लेकिन हाँ, मुख्यमंत्री जी ने यह बात बिल्कुल सही जायज कही है। इसका कारण है कि आपके पास में भारतीय जनता पार्टी में आप लॉबिंग नहीं कर सकते, आप भारतीय जनता पार्टी में गुटबाजी नहीं कर सकते। अच्छा, आप भारतीय जनता पार्टी के अंदर अनुशासन में रह करके ही काम कर सकते हैं। संगठन ज्यादा इंपॉर्टेंट है बजाय इसके कि वहां पर पद। तो यदि आप संगठन के व्यक्ति हैं तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी में आपका स्वागत भी है। यदि आप संगठन के नहीं हैं तो आपको संगठन के व्यक्ति बनना होगा। आपको ये समझना पड़ेगा कि व्यक्ति से ऊपर विचारधारा कहा गई थी तमाम बातें नहीं, जरूरत नहीं है, बिल्कुल हमें अंडरस्टूड है। देखिए, ये एक व्यक्ति की अपनी तासीर है। हाँ। अब मेरी तासीर है, मैं समझता हूँ इस चीज को, किसी और की तासीर हो सकती है, शायद उसको समझने में समय लगे। हाँ। तो आपको भारतीय जनता पार्टी का बड़ा सीधा है, व्यक्ति से ऊपर संगठन होता है, संगठन से बड़ी विचारधारा है। यदि भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रवादी विचारधारा भारतीय जनता पार्टी के संगठन के साथ आप जुड़ सकते हैं तो निश्चित रूप से भाजपा उसका स्वागत करेगी। व्यक्तिवादी राजनीति भाजपा में कतई नहीं है, इसलिए जो मुख्यमंत्री जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। ठीक है सतबीर जी, गुटबाजी होती है क्या आपकी पार्टी में, लॉबिंग होती है, पद की लालसा होती है, इसलिए आपकी पार्टी से लोग जाते हैं और बीजेपी को समझने की कोशिश करते हैं और वहां पर ऐसा कुछ नहीं होता है? देखो, कहने में तो कोई भी कुछ कह ले, उसको तो देखो किसी की जुबान तो पकड़ी नहीं जाती भाई ये दूध की दड़ी होगी, वो खराब है या वो खराब है। हर पार्टी की कल्चर, हर पार्टी का विचारधारा कुछ न कुछ एक अलग होती है, ये तो बात माननी ही पड़ेगी। ठीक है, अगर किसी को रास आती है, पहले वो रास आती थी, अब ये रास आती है, तो वो तो हर एक आदमी की अपनी सोच है, उसकी आज़ादी है, उसमें हम टीका टिप्पणी करने का अब आज जो बात अधिकार है, जिस मुद्दे पे हम बात कर रहे हैं, जो ये राष्ट्रवाद की बात और इस तरह की जो बातें कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के बारे में, जो वैल्यू सिस्टम था वो तो कहीं पे भी दिखाई नहीं देता। कहने को तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ वो भी एक राष्ट्रीयवाद की बात करता है, दिखता भी है, ये भी वही बात करते हैं।
और हर जगह ये गुणगान भी होता है कि हम राष्ट्रवादी हैं, लेकिन हकीकत ग्राउंड पे जो है ना वो बिल्कुल डिफरेंट है, वो बात अलग है। अब देखिए सारे देश में देख लीजिए, यहाँ की हरियाणा की भी बात से थोड़ा बाहर जाइए, कर्नाटका में क्या हुआ, कोई अपने आप एक कोई भी विधायक बन के आता है, विधायक जनता चुनती है और उससे एक्सपेक्टेशंस होती है वो 5 साल के लिए काम करेगा, लेकिन क्या होता है रातों रात उसको पेट में दर्द होता है, मैंने विधायक नहीं रहना, मैं रिजाइन दे रहा हूं। कहीं ना कहीं मोटिवेशन है उसको, कोई लोभ लालच कुछ तो दिया है, मोटिवेशन है किसकी है सर? सबूत क्या होता है इसमें? क्या ये भाजपा की तरफ से कोई नहीं, एक्ट हुआ? ऐसा नहीं भाजपा होता। की किसी गोवा नेता में की तरफ रातों से रात बयानबाजी उधर हुई? बदल जाते हैं, ये कोई बात नहीं। देखो, या उन्होंने कोई ये भी कहा ना कि हम मानो, भाजपा आज को ये समर्थन सबूत कर होगा रहे इस बात हैं। के लिए, सबूत होगा कोई इस बात भी के लिए। उनका भाजपा के साथ जोड़ने देखो, वाली कोई भी चीज देखो, आपके पास हो तो आप पेश कीजिए, वरना आरोप मत लगाइए। आप कांग्रेस की इन फाइटिंग को कांग्रेस डिफेंड करेगी, आप बोलने नहीं। दीजिए, आप बाद में दे दीजिए। कांग्रेस की इन फाइटिंग को कांग्रेस डिफेंड करेगी, आप नहीं। हम कोई बात कर रहे हैं जनरल, मैम अपना आपकी पार्टी को छोड़कर बीजेपी में जा रहे हैं लोग, वो विचारधारा से या बीजेपी से कहीं ना कहीं प्रभावित होंगे ना, और ये कहा भी जाता है प्रधानमंत्री जो काम करे उससे प्रभावित है, उनकी विचारधारा से हम प्रभावित अगर नहीं जा वो रहे। नहीं कहेगा तो कैसे जाएगा? अब कुछ ना कुछ तो उसकी बात करनी पड़ेगी, हाँ जी हम उनसे प्रभावित हैं, कुछ ना कुछ तो बात लेके जाएंगे ना, ऐसे थोड़ा भाई अब रातों रात वो खराब होगी वो अच्छी होगी। आप सोचने की बात है, कोई ना कुछ तो मुद्दा होगा जब कोई एंट्री करेगा, अदरवाइज एंट्री कैसे होगी? ठीक है दंदोवा जी, आरोप तो आप पर भी लगते हैं कि पद की लालसा में ही तो एक पार्टी तोड़ी गई और फिर जेडीपी बनाई गई, और यही ढुल साहब कहते हैं कि ये विचारधारा बीजेपी की नहीं है, बीजेपी की तो ये विचारधारा है कि देश पहले, संगठन पहले, उसके बाद सब कुछ। पद की लालसा नहीं होती, गुटबाजी वहां पर नहीं होती है। देखिए भारतीय जनता पार्टी में मैं कहूं कि जितनी गुटबाजी है वो कहीं भी नहीं रही है। आप राष्ट्रीय स्तर से लेकर देख लीजिए, कितने नेताओं ने जिसने कभी सच की आवाज उठाने की बात की हो, उन्हें बाहर का रास्ता डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दिखाने का काम किया, या इतना मजबूर किया गया कि वो पार्टी छोड़ दें। यशवंत सिन्हा जी हैं, शत्रुघ्न सिन्हा जी हैं, अरुण शौरी जी हैं और अडवाणी जी हैं जो पितामह कहे जाते थे। आप कहीं वीडियो देख सकते हैं कि हाथ खड़े होकर हमारे सर्वश्रेष्ठ नेता हैं, सबसे बड़े। सब रुकिए सर, आप तो भाजपा में खैर जब इन लोगों के प्रवक्ता थे, आप आप सुनते थे, आप सुनते थे उस समय। मैं कहूं कि 2 दिन में ऐसा क्या हो गया आप सुनना भी बंद कर गए, ये घुट्टी कोई पक्की पी कर आए। बोलने भी नहीं देते, मैं कहता हूं कि इन लोगों में तारीफ होती है कि ढुल साहब सुनते हैं, ट्रेनिंग लेकर आए हैं। ये ऐसी ट्रेनिंग आगे कि किसी को बोलने नहीं देना। बोलिए। देखिए अभी अब प्रदेश के स्तर पर आ जाइए, देखिए राव इंद्रजीत जी की मुख्यमंत्री जी से कब बनी, भिन्न मंचों पे टाकरे हो चुके हैं। रामविलास शर्मा जी की अलग गुट है, कैप्टन अभिमन्यु जी का अलग गुट है, और अनिल विज जी है, वो अपने तरीके से शुरू के 2 साल के अंदर कितना झगड़ा रहा। ये गुट तो देखिए, अगर ये कहें कि किसी पार्टी में नहीं है तो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस एक राष्ट्रीय स्तर पर बड़े दल आज भी वो कहते हैं हमारे बीच में कोई ऐसे मतभेद नहीं है। सर और क्या कहेंगे? नहीं, और टीवी चैनल पर आके क्या कहेंगे कि हमारे मतभेद हैं? जब कार्यप्रणाली पार्टी कार्यप्रणाली दिखती है तो उन पर आरोप लगे सीधे मुख्यमंत्री बनने की चाह थी, और उसके बाद उन्होंने नई पार्टी बनाई। मैं उसमें भी आपको दावेदार वो नहीं हो सकते। देखिए एक बात है कि दोनों पार्टियां, जब ये पार्टी इंडियन नेशनल लोकदल थी, रैली हुई, कुछ सर्कमस्टांसेस हुए। आप अगर भारतीय जनता पार्टी को उदाहरण ले लीजिए आप, कि हर जगह से माननीय अडवाणी जी के नेतृत्व में चुनाव लड़े भारतीय जनता पार्टी, 2 या पिछले वो हारे, लेकिन एक आवाज उठकर आई थी। नहीं होता। मेरी सुनिए, यहाँ कौन सा आ गया वंशवाद? यहाँ कौन सा आ गया? कहां वंशवाद है? अब अडवाणी जी के नाम पे चुनाव लड़े और चुनाव हारी भारतीय जनता पार्टी। एक नीचे से आवाज और वेव उठ के आई कि मोदी जी को लेकर आइए और आप चुनाव जीतेंगे। देखिए उन्होंने उस चीज को पकड़ा, उसको कैश किया, मोदी जी को आगे करा और वो प्रचंड बहुमत के साथ 2014 में जीत के आए। अंदरूनी मामला सर, वही उम्मीदवार बनाए प्रधानमंत्री। मैं वही पे आ रहा हूं कि यहाँ पे जनता की उम्मीद थी कि चौटाला साहब को कहते थे कि दुष्यंत को आप आगे कीजिए। दुष्यंत एनर्जेटिक है क्योंकि अभय सिंह जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ चुके थे, वो अंदर की बात है। ये पब्लिक की आवाज निकल कर आई थी और रैली के अंदर भी और हर जगह निकल के आती थी। लेकिन उसके बाद ना तो दुष्यंत जी ने पार्टी छोड़ी थी और ना ही दिग्विजय जी ने छोड़ी थी, पार्टी से निकाला गया। उसके बाद 14 नवंबर को साथ ही उस पर हम नहीं जाएंगे, देखिए कोई क्यों गया, क्यों नहीं जाएंगे? जब आपने सवाल किया तो उसमें जाना पड़ेगा। जब किसी को घर से निकाल दिया, देखिए राजनीतिक लोग हैं, वो राजनीतिक तौर पे सेवा का भाव है, वो सेवा के भाव में प्रदेश की जनता के अंदर आ गए और 2 चुनाव जो हुए, देखिए हार जीत एक अलग बात है कि हारी तो सभी पार्टियां हैं, लेकिन आज इंडियन नेशनल लोकदल से जितनी वोट पूरे प्रदेश में इंडियन नेशनल लोकदल ने ली थी, उतनी अकेले दुष्यंत जी हिसार में लेकर आए हैं और लगभग 7% वोट बैंक के ऊपर अभी तो जा रहे हैं इनेलो से। देखिए इनेलो से जा रहे हैं, वो प्रवक्ता जी बताएंगे, आपका इनेलो के प्रवक्ता बताएंगे, इनका मुकाबला इनेलो के साथ है, स्पष्ट रूप से वो प्रवक्ता बताएंगे कि वो इन क्या है, क्या कारण नहीं है। जींद के अंदर
हमारा मुकाबला सीधा सीधा जब स्टेट के ऊपर आ पाए, राज्य के ऊपर, हमारा भारतीय जनता पार्टी से मुकाबला था। और आने वाले चुनाव में भी सर्कमस्टांसेस एक जैसे कभी नहीं रहते। ठीक है, आज ढोल साहब ने उधर की बात, ठीक है, मैं कई दिन पहले पुलवामा पे कई बातें चलती थी ढोल साहब की, आज भी होंगी, बड़े जोर शोर के साथ पक्ष रखते थे। लेकिन आज ढोल साहब की भी मजबूरी है कि भाजपा के प्रवक्ता आए, गुणगान नहीं गाएंगे तो दोबारा कैसे आएंगे यहाँ, वो करना पड़ेगा। जाहिर सी बात है, ये ज्यादा व्यक्तिगत, ये ज्यादा व्यक्तिगत। अगर लगता है तो उसके लिए आप शायद कल की डिबेट, आपने कल की डिबेट नहीं देखी होगी सर, मैं उसकी आप भी पहले भाजपा में थे। एक मिनट सर, एक मिनट रुकिए, अगर एक मिनट रुकिए सर। व्यक्तिगत लगा नहीं, ये निश्चित रूप से व्यक्तिगत है। आप इस बात को समझिए, गुणगान नहीं, हम अपनी अपनी पार्टियों का पक्ष रख रहे हैं, इस बात को समझिए। इन दोनों बात में फर्क है। आप इन्हें से भाजपा से आज जजपा में है, आप भी कभी भाजपा का गुणगान करते हैं, इन बातों में कोई मतलब नहीं। आपको बुरा लगा तो पॉलिसी चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ, अगर मेरे भाई को लगाओ, धन्यवाद। मैं इस चीज में कोई शर्म नहीं, अगर मेरे भाई को बुरा लगा है जी धन्यवाद, बहुत बहुत। चलिए एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर से इस चर्चा पर आएंगे और तमाम जो हमारे मेहमान हैं वो चर्चा में अब जुड़ चुके हैं। तो अब सवाल सीधे होंगे बीजेपी से भी और हमारे जो वरिष्ठ पत्रकार मलकानिया साहब उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि नैतिकता, लोकतंत्र, ये जो बातें होती हैं, बीजेपी की मूल सिद्धांत है, क्या इन पर खरा उतरती है बीजेपी? क्या यही विचारधारा या विचारधारा बदल चुकी है? और किस विचारधारा को समझाना चाहते हैं मुख्यमंत्री मनोहर लाल नए नेताओं को जो बीजेपी में शामिल हुए? एक छोटा सा ब्रेक। जी हाँ, दल बदलू जो नेता है जो बीजेपी में जा चुके हैं उनको विचारधारा बदलनी होगी, बीजेपी को समझना होगा, और ये सब कहना है मुख्यमंत्री मनोहर लाल का। ढुल साहब, आपके पास फिर से आता हूं। मलकानी साहब कुछ देर पहले कह रहे थे कि बीजेपी की विचारधारा वो विचारधारा नहीं रही जो पहले थी। नैतिकता की बात अब कर ले तो नैतिकता बची नहीं है बीजेपी में, वो इसलिए क्योंकि दल बदल नेताओं को आप अपनी पार्टी में ज्यादा आकर्षित कर रहे हैं क्योंकि आप सत्ता में हैं और दूसरी पार्टी के घरों को खाली कर रहे हैं। ये कहाँ की नैतिकता? नहीं, देखिए एक बात तो इस बात को समझिए, पहली बात तो या तो हम शामिल करा रहे हैं या लोग हमारे पास में आ रहे हैं, इन दोनों कॉन्सेप्ट्स में बहुत बड़ा लंबा चौड़ा फर्क है। यदि आज के दिन में अगर यदि हम हरियाणा की बात करें तो हरियाणा के अंदर जो है लोकदल एक बहुत बड़ी एक पार्टी के रूप में, थर्ड फ्रंट के रूप में खड़ा हुआ था। जब लोकदल टूटता है जो कि बेसिकली गैर कांग्रेसवाद है, जिनका बेस जो है कांग्रेस के खिलाफ है, तो अब लोकदल टूटने के बाद में जो वरिष्ठ नेता हैं निश्चित रूप से वो जो है एक राष्ट्र ऐसी पार्टी की तरफ जाएंगे जो कि कांग्रेस को कमजोर करती हो। तो भारतीय जनता पार्टी उनकी नेचुरल एंड ऑब्वियस चॉइस थी और उन्होंने अपनी ऑब्वियस चॉइस को एक्सरसाइज किया है। इसमें भारतीय जनता पार्टी में लोग आते हैं, स्वागत है, कार्यकर्ता के रूप में वो लोग काम करेंगे। आज मैं एक कार्यकर्ता के रूप में काम कर रहा हूं, निश्चित रूप से इसमें ऐसा कुछ नहीं है, हम सबको उसी विचारधारा में अडॉप्ट करना होगा। सवाल ये भी उठता है कि मुख्यमंत्री को खुले मन से कहना क्यों पड़ा कि आप बीजेपी में तो आ गए हैं लेकिन विचारधारा समझनी होगी? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। ये आप देखिए कि एक पाठशाला के रूप में यदि भारतीय जनता पार्टी हरियाणा भाजपा को आप पाठशाला के रूप में देखिए तो मुख्यमंत्री सबसे बड़े हमारे हेडमास्टर है, वही सिखाएंगे ना सबको कि आप विचारधारा, किस विचारधारा के अंदर किस प्रकार से आपको अडॉप्ट होना होगा, कौन से पार्टी के अनुशासन पे किस प्रकार से आपको काम करना होगा। तो मुख्यमंत्री जी का संदेश बिल्कुल स्पष्ट है, आप कार्यकर्ता के रूप में आइए, भाजपा की विचारधाराओं को समझिए और भाजपा को अपने अंदर अडॉप्ट कीजिए, ना कि भाजपा आपको अडॉप्ट करेगी। उन्होंने चौधरी वीरेंद्र सिंह जी के बारे में कहा तो चौधरी वीरेंद्र सिंह जी ने खुद इस बात को एडमिट किया है, ऐसा नहीं है कि उन्होंने कहा, उन्होंने खुद एडमिट किया इस चीज को कि 2 साल के बाद तो मैंने भारत माता की जय के नारे लगाने शुरू किए, उन्होंने अडॉप्ट किया उन्होंने अपने आप को। तो कोई भी पार्टी के अंदर कोई भी नया कार्यकर्ता आता है वो पार्टी को अडॉप्ट करता है, उसमें समय लगता है। तो मुख्यमंत्री जी ने बिल्कुल सही बात कही है। ठीक है, जेडी साहब, वीरेंद्र सिंह जब जाते हैं 2 साल के बाद उनको ये समझ में आता है कि राष्ट्रवादी पार्टी और भारत माता की जय हम मुझे कहना है, ये ढुल साहब का कहना है, लेकिन आपकी पार्टी में क्या खुले तौर पर नहीं कह सकते क्या, या धर्मनिरपेक्षता का जो एक हवाला दिया जाता है उसकी फिक्र रहती है? देखिए कमल जी, मेरा मानना है उसमें ये है कि कुछ लोग देश में रहते हैं जो देशभक्ति की बात करते हैं, वो है भारतीय जनता पार्टी, और कुछ लोगों के दिल में देश बसता है, वो है कांग्रेस। तो इन्हें दिखाने की जरूरत है, ये दिखाते हैं देशभक्ति के नाम पे, ये जो बातें करते हैं बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं। देशभक्ति को दिखाना कौन सा जुर्म है सर? दिखानी चाहिए अगर है तो। निजीकरण, हर जगह निजीकरण भारतीय जनता पार्टी का एकमात्र एक प्रोजेक्ट और प्रोग्राम है, और इन्होंने चाहे कोई भी डिपार्टमेंट हो, ये निजीकरण की तरफ और बड़े उद्योगपतियों को लाभ देने के लिए ये अग्रसर है। तो इसलिए इनकी बातें, इनको पता है कि देशभक्ति के, इनके पास सिवाय देशभक्ति का नारा लगाने के और इनके पास है भी कुछ नहीं ना। अच्छा, ठीक है। मलकानी साहब, क्या लगता है कि आपने कहा नैतिकता के तौर पर बीजेपी अब बदल चुकी है,
क्या ये भी सोचे कि लोकतंत्र को लेकर भी बीजेपी संजीदा है, या इसको लेकर भी कहीं ना कहीं विचारधारा बदल चुकी है? क्योंकि आरोप ये भी लगते हैं जो भी आवाज उठाता है, जैसे कि दमदमा साहब कह रहे थे, उनकी आवाज को दबा दिया जाता है। देखो, भाजपा जो है वो नैतिकता की बात तो करती थी पहले। अब ये पहले संघ की शाखाएं लगती थी, अब राजनीतिक रूप में जो भी बैठकें होती है वहाँ थोड़ा बहुत तो होता है, राष्ट्रगान करते हैं, वंदे मातरम करते हैं, ये सब कुछ चलता है। परंतु वहाँ पार्टी को मजबूत करने की बात होती है, बूथ स्तर पर तक पार्टी को मजबूत करने की बात होती है, और ये राजनीतिक तौर पर ठीक भी है। परंतु जहाँ तक नैतिकता की बात है तो ये भाजपा की मजबूरी भी है। जब कोई पार्टी सत्ता में आती है तो उसका कार्यकर्ता जो है वो आस लेकर आगे आता है कि मेरा ये काम होगा, तो कई बार काम करने के लिए जायज और नाजायज करना पड़ जाता है, और उसके साथ साथ लोगों की आशाएं बढ़ जाती है, और उनको पूरा करने के लिए कई बार आप कर सकते हैं, कई बार नहीं कर सकते। जब हम नहीं कर सकते तो आपके जो लोग हैं वो नाराज हो जाते हैं और वो पार्टी छोड़ने की धमकी देते हैं, तो आपको उनको मनाने के लिए कई बार ऐसे कदम उठाने पड़ते हैं जो नैतिकता से परे होते हैं। तो ये जो सत्ता में आने के बाद है, पार्टी में फर्क पड़ा है और पड़ता है। अच्छा। इसको हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। परंतु इसमें जो आप कह रहे हैं ना, दूसरी पार्टियों के लोग कहते हैं हाथी के पांव में सबका पांव, इसमें भाजपा जो है वो ताकतवर है, विपक्ष नजर नहीं आता, इसलिए धमका भी सकते हैं और किसी को ला भी सकते हैं। जो मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि हमारी पार्टी में आओगे तो पार्टी की विचारधारा को समझना पड़ेगा और उसमें ढलना पड़ेगा, ये तो बड़ी नेचुरल सी बात है। जिस पार्टी में जाएगा उसकी बॉस की बात माननी पड़ेगी और सब कुछ समझना पड़ेगा। ठीक है। परंतु जो बाढ़ आ रही है उसको रोकने के लिए एक बहाना भी चाहिए। अच्छा, मुख्यमंत्री को भी चाहिए आपको कि लगता है बहाना? हाँ, सभी को कैसे इनकार कर सकते हैं? इनकार करने का कोई मापदंड तो दूसरा चाहिए इस पर ना। जवाब देंगे। तो जिसको हम नहीं चाहते, जिसको हम लगता है कर रहे हैं ठीक आपको। नहीं है, या पार्टी में आकर हमारे इसी लिए पर मैं सत्ता जवाब की- दे रहा हूं, इसी साहब, चीज के इसी ऊपर- पर जवाब दे रहा हूं इसी मैं। एक लाइन बात के- दस सकता सेकंड है में जवाब तो दे- उसको इनकार करना पड़ेगा। इनकी मलकानिया साहब की बात को मुख्यमंत्री जी ने, जो भाजपा की कार्यकारिणी की मीटिंग हुई थी रोहतक में, उसमें स्पष्ट कर दिया था। उन्होंने स्पष्ट कहा था, हम जो मंच के ऊपर बैठे हैं उनको आम कार्यकर्ता नीचे वाला देख रहा है, और जो नीचे यही मैं बैठे कहने हैं वाला था। उनको ऊपर वाला देख रहा यही मैं है। सवाल आप कर रहा लोगों ने ही हमको पहुंचाया है, तो ऐसा यहाँ पे भाजपा में कोई बॉस नहीं है मलकानिया साहब, ये संगठन वाली पार्टी, यहाँ पर कोई बॉस नहीं है। आप अपने पार्टी संगठन के स्तर पे कोई भी बात रखिए, आपकी बात सही होगी तो संगठन ये मानता भी तो है। हो सकता है ढुल साहब जो नए आए हो उनको भी ऊपर मुख्यमंत्री के साथ बैठने का मौका मिल जाए, तो ये तो लेकिन है, विचारधारा लेकिन समझनी मेहनत जो- होगी, बिना विचारधारा के नहीं अब बैठेंगे। मुख्यमंत्री जी कहाँ से स्टार्ट हुआ है? यदि आप मुख्यमंत्री जी को देखिए, कोई राजघराने में पैदा हुए लोग नहीं है जिस तरह से दूसरी पार्टियों के लोग हैं। वो जमीन से संघर्ष करके आए हैं और वहां तक पहुंचे हैं। तो कोई भी व्यक्ति यहाँ पर जमीन से संघर्ष करेगा, ऊपर तक पाएगा। क्या प्रधानमंत्री जी जमीन से संघर्ष करके नहीं आए क्या? तो यहाँ पर बॉस कौन सा हो गया? आप संघर्ष करेंगे, आपको मिलेगा। नहीं, ऐसा तो नहीं कि राम मंदिर की बात करनी होगी, ऐसा नहीं है कि हिंदुत्व देखिए, की बात, जो हिंदुत्ववादी- एजेंडाज, जो आपके एजेंडाज है, पार्टी के एजेंडाज है, यदि मंदिर बनना चाहिए तो बनेगा, तो उसमें क्या दिक्कत है? तो हर व्यक्ति को इसको एडमिट करना होगा ना, समझना होगा। आपको एडमिट करना होगा। जो नहीं जा रहे हैं, उनको आपकी नसीहत पार्टी, है। आपकी जो पार्टी बीजेपी राष्ट्रवाद की पार्टी, आप देश के खिलाफ ना तो सुनेंगे और देश के तो पक्ष क्या में इनेलो नहीं सुनती है बोलेंगे। सर? तो इसमें क्या दिक्कत क्या जेडीपी है? सुनती है? क्या कांग्रेस सुनती यदि है? ये अडॉप्ट करना चाहिए तो इनका स्वागत है, इनको, इनकी ड्यूटी है, कर रखी है साहब, इनकी कर संवैधानिक रखी है। ड्यूटी है सर। जी, बोलिए। देखिए, भारत माता की जय बोलने में शायद किसी को कोई एतराज नहीं होना चाहिए और इसको बोलना भी चाहिए। और इस चीज में देशभक्ति की जो कहे भी दिखावा या इसकी बात पे नहीं जाना चाहता। यदि आप जिस चीज का प्रचार भी करेंगे, हर देश के अंदर देशभक्ति का जज्बा आना चाहिए। और मैं भी कहता हूं कि राष्ट्र सबसे पहले है, उसके बाद पार्टी है, चाहे वो कोई भी पार्टी हो। और हमारे अंदर देशभक्ति की जय हिंद, भारत माता की जय, राष्ट्रवाद इस देश के अंदर, लेकिन छद्म राष्ट्रवाद ना हो, एक राष्ट्रवाद हो ऐसा कि जिसके अंदर कोई भी पार्टी का हो उसे कहे कि मेरा भारत सबसे महान विश्व गुरु भारत बने, किसी को कोई एतराज नहीं। हम अपनी पार्टी के अंदर बात रखते हैं तो वंदे मातरम, और भारतीय जनता पार्टी अपनी पार्टी के अंदर वंदे मातरम या जो भी ना स्लोगन लगाती है, स्लोगन है, और देश हित में स्लोगन होने भी चाहिए। और मैं खुद कहता हूं कि हम जरूर लगाते हैं इस नारे को। दूसरी अभी बात आई थी कि एमएलए जब छोड़कर गए कहीं भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए, तो मैंने एक कईयों की स्टेटमेंट सुनी कि हम अपने क्षेत्र के अंदर काम देखना चाहते थे, जनता ने हमें चुनकर भेजा है और अब कुछ काम करवाएंगे अपने क्षेत्र के अंदर, ताकि जनता ने जो हमारे ऊपर वोट देकर हमें विधानसभा में भेजा है हम कुछ कर्ज उतार सकें। लेकिन यही बात पर मैं आना चाहता हूं
कि जब मुख्यमंत्री जी सबका साथ और सबके विकास की बात करते हैं, क्या भाजपा में आके ही विकास है? वो जनता ने चुने जरूर थे, क्या उनके क्षेत्रों में उस हिसाब से विकास क्यों नहीं हुआ? पार्टी को वन मैन पार्टी कहा जाता है कि ऊपर से आदेश आ गया तो मानना पड़ेगा, लेकिन ये कहा जाता है बीजेपी को एक संगठन है, यहाँ पर सब कुछ विचारा जाता है, उसके बाद बड़ा फैसला लिया जाता है, सबकी राय ली जाती है। देखिए, एक दिखाने के लिए कहीं का चक्कर हो, दिखाने के लिए कहीं का चक्कर हो, आदेश हर जगह। अब आदेश मुख्यमंत्री जी का आता है। अनिल विज साहब ने संगीता कालिया जी की ट्रांसफर के लिए, सस्पेंड करने के लिए लिखा था जब पानीपत में उनकी द्वारा ग्रीवेंसेस कमेटी में बैठक में नहीं आए, लेकिन मुख्यमंत्री जी ने क्या कहा, उनका तबादला कर दिया। बल्कि जो आदेश है वो वन मैन, वो मुख्यमंत्री जी से ही चलेगा, उन्होंने प्रदेश चलाना है। ये सभी पार्टियों में होता है कि अगर मुख्यमंत्री जी एक सिस्टम को नहीं लेकर चलेंगे तो कैसे चलेगा? देखिए, पार्टी ही कैबिनेट वन मैन हो सकती है, पार्टी कभी भी वन मैन नहीं होती, पहली बात जी। और कैबिनेट हर कैबिनेट और मोदी जी अपने पावर है राष्ट्रीय स्तर पे, अमित शाह जी और मोदी जी, अरे अमित शाह जी और मोदी जी जो फैसला कर दे नीचे मानना पड़ेगा, भाई साहब मानना पड़ेगा। आप इस चीज को मानिए, ये मुख्यमंत्री जी जो कहें वो नीचे मानना पड़ेगा। एक चीज देखिए, हमारे जो विधायक भाजपा में आए सबके सब इस्तीफा देकर के आए, इनके विधायक देखिए अभी भी करे इनेलो में, कितनी गजब की चीज है। किसी ने नहीं कहा कि इनेलो में, आपने विधानसभा के अंदर आपने मुझे रिकॉर्डिंग स्टेटमेंट दी है सर, विधानसभा के अंदर आपकी ये कहा है कि आपने जवाब दिया कि हमने इनेलो नहीं छोड़ी है, पार्टी किसी ने नहीं, हमने इनेलो नहीं छोड़ी है। दिखा दीजिए आपकी कौन सी नैतिकता बताइए, आपके विधायकों ने इनेलो नहीं छोड़ी और आप जेजेपी को बना करके स्टेटमेंट बता दीजिए। यहाँ पर विधायकों ने इस्तीफा दिया है, वो जनमत का सामना करने के लिए तैयार है। किसका नाम लीजिए ना आप दुल साहब, बता सभी ने नहीं किया, जितने भी 4 विधायकों ने डिफेक्ट किया है विधानसभा के अंदर, जो केस चल रहे हैं डिफेक्शन का, सबने जवाब दिए। सर उसको फाइट कर रहे हैं ना जी, वो विधानसभा अध्यक्ष करेंगे कार्रवाई, अरे वो विधानसभा अध्यक्ष कार्रवाई करेंगे कि हम नहीं, विधानसभा अध्यक्ष कार्रवाई करेंगे। आपने नैतिकता कहां गई? सुनिए, आप रिजाइन नहीं कर सकते? भारतीय जनता पार्टी ने गोवा के अंदर सब शामिल कर दिया, किसका इस्तीफा लिया आपने? आपकी नैतिकता कहां गई? गोवा के अंदर आप इतना बड़ा देश के अंदर, गोवा के अंदर सारी की सारी पार्टी कहां से, अरे वो नैतिकता है, आपके जैसे नैतिकता है, अरे वो नैतिकता है, यानी कि भाजपा करे तो नैतिकता और कोई करे तो उसको नैतिकता आप कैसे कह दोगे? पूरी पार्टी पूरे देश के अंदर, पूरे देश के अंदर आंध्रा में आपका काम चलाया हुआ भी चल रहा है, आप विधायकों को, और सुनिए भाजपा के मुख्य नेता की बात है, संविधान अधिकार देता है, नैतिक हम साधु संत नहीं है, हम राजनीति करने आए हैं, हम विधायकों को लेंगे, तनख्वाह लेंगे इनेलो विधायक के रूप में, और हम साधु संत नहीं है, हम राजनीति करने आए हैं, हम मौका छोड़ेंगे तो आंध्रा को भी लेकर हटेंगे। कमाल करते हो, किस प्रकार का काम करते हैं? तनख्वाह इनेलो विधायक के रूप में ले रहे हैं, ये लोग तनख्वाह नहीं छोड़ सकते, ये नैतिकता की बात छोड़कर जेजेपी में कोई आना चाहता है, उनका अधिकार है सर, इसमें मैंने मना ही नहीं किया, मैंने तो इनकी बात पे कहा जब नैतिकता मन बदलता है, ये सर अगर इनेलो का विधायक जेजेपी में जाता है जी, मैंने शुरू में कहा था, मैंने शुरू में कहा था कि हर व्यक्ति का अपना अधिकार है, वो कहीं भी जा सकता है। उनकी पार्टी को लेकर भी सवाल उठे हैं। सतबीर जी कुछ कहना चाहते हैं बीच में? जी सतबीर जी। देखिए, दुल साहब ने बड़ी अच्छी व्याख्या दी नैतिकता पे जो बात कही है, पर ये ठीक जा रहे हैं, क्योंकि भाजपा का जो प्रवक्ता है या भाजपा का जो नेता होता है वो इसी तरह से ऑफेंसिव डील करता है जो भी एक मुद्दा होता है। अच्छा, ये बिल्कुल ठीक जा रहे हैं, बिल्कुल अच्छा है। हमारी आप समझ गए, आप ज्यादा बीजेपी समझ रहे हैं, बहुत बधाई। ये भी कमाल, ये इन्होंने बात जो कही है तो सही कही है, नैतिकता की बात थी, उन्होंने रिजाइन दे के जाना चाहिए था, छोड़ के जा रहे थे। जैसे भाजपा में जो लोग हैं रिजाइन दे के गए, ये बात तो सही है, देखो माननी चाहिए, जो बात सही है तो सही है। अब उन्होंने जो पक्ष लिया है कि भाई हमने पार्टी नहीं छोड़ी, ये विधानसभा में जो रिप्लाई दिया है उसमें ये बात उसको रेफरेंस कर रहे थे। जी जी ठीक है, अब ये भी वही बात आ गई, ये प्रवक्ता है, ये अपनी बात कहेंगे, ठीक है, ये तो वही बात आ गई, इन्होंने अपने उसको डिफेंड करना। लेकिन बात बड़ा जो मुद्दा है, जो लार्जर जो पॉइंट है जिसको हम डिस्कस करते हैं, डिबेट करते हैं, प्रदेश की जनता देखती है, पॉइंट ये है कि बात थी नैतिकता की, बात थी मुख्यमंत्री ने जो कहा कि भाई जो हमारी पार्टी में आए उनको सीखनी होगी, वो बात सही है, उनकी बात उस पर कोई वो नहीं करता। लेकिन पॉइंट ये है कि ये बात तो उनको पहले करनी चाहिए थी, जब ज्वाइन करवा रहे थे, जब तो कभी एक बात भी कोई ऐसा लेक्चर नहीं आया कि भाई इस तरह से हमारी ये पार्टी की शर्तें हैं, ये बात है। उस टाइम तो धड़ाधड़ आओ जी, तुम भी आओ, तुम भी आओ। अब तो सारी देखो ऐसा नहीं होता, कुछ एक्सेप्शन होती हैं। मैं धुल साहब की बात से बिल्कुल सहमत हूँ। अपना भविष्य तय करने के लिए कहीं विचारधारा का कोई मन बदलता है, जाता है, इक्का दुक्का वो एक्सेप्शन होती हैं, लेकिन मास स्केल पर हर वीक ऑर्गेनाइज करके
कभी इधर से कभी उधर से, दूसरी पार्टियों को कमजोर करके ये दिखाना अगर हमारी लोकप्रियता बढ़ रही है, एक माहौल बनाने की जो कोशिश हुई है वो है ये बात। उस बात पे क्वेश्चन मार्क है। जो मनकानिया साहब कह रहे थे ये उस बात की बात कर रहे हैं। ये 58% जो माहौल है सर, बनाया जिस ढंग से हर हफ्ते मतलब जैसे पूरा प्रोजेक्ट ऑर्गेनाइज करके जो किया गया वो उस बात पे सवाल है। और रही बात दूसरे प्रदेशों में भी यही हो रहा है, चाहे वो कर्नाटका की बात थी, चाहे गोवा की बात थी, कहीं का भी ले ली। हमारा बताइए उसने कौन सा इलेक्शन लड़ना था, राज्यसभा का जो मेंबर था, राज्यसभा का चुना हुआ मेंबर भी टीडीपी के 4 मेंबर तोड़े गए, हमारा भी तोड़ा। ये कहीं ना कहीं तो कोई बात है, ये कोई ऐसे थोड़ा जो अपने आप ही आ रहे हैं भाई यहाँ पे सब कुछ। आपको क्या लगता है? मैं ये कहना चाहता हूँ, बीजेपी मैं ये कहना चाहता हूँ, बड़ी स्पष्ट बात है, इसमें कोई छुपी हुई बात नहीं। सब प्रदेश की जनता सब समझ चुकी है और आने वाले इलेक्शन में इसका क्या देख रही है सर? अगर कोई चाहता है कि मैं पार्टी बदलूं, चाहे विधायक हो चाहे राज्यसभा सदस्य हो, देखो आप कैसे कह सकते हैं कि बीजेपी कह रही है कि आइए हमारी पार्टी में? क्या कोई लालच दिया गया? आप कहते हैं मेरी बात सुनिए, लालच दिया बीजेपी? कौन सा इलेक्शन लड़ना था, चलो इस बात पे आ जाइए। जब तो वो बता सकते हैं, आप क्यों आया है वो एक बात की समझे, क्या प्रदेश की जनता बावड़ी है इस बात को नहीं समझ रही है क्यों जा रहा है? जनता सब कुछ देख रही है, देख रही है, ठीक है वो देगी, इसका जनादेश मिलेगा, इस बात में कोई ऐसी बात नहीं। सब कुछ दिखावे के लिए कुछ भी करो, लेकिन अंदर की जो बात है सबको पता है क्यों हो रहा है। नहीं, अंदर की बात बताइए आप, क्या बताना है, मैंने क्या बताना, सबको पता है इस बारे में, क्या बताएं, बताना इसमें क्या है, बताओ। सबको पता है क्यों ये इस तरह से किया गया, ये सारा प्रायोजित है, सब कुछ होता है। एक्सेप्शन होती है, मैं मानता हूँ, दुल साहब ने जो बात की मैं इसको मानता हूँ, एक्सेप्शन होती है, किसी का मन होता है, किसी कारण होते हैं, कोई विचारधारा का डिफरेंस होता है, एक्सेप्शन होती है, वो एक नेचुरल कोर्स लगता है कि हाँ हुआ है। लेकिन जिस तरह से मास स्केल पर जिस तरह से ऑर्गेनाइज किया गया है, हर हफ्ते का एक टाइम देगा, जिस तरह किया, ये पूरा का पूरा। जेडी साहब राष्ट्रवाद की बात करते हैं और अखंडता की बात, राष्ट्रीय अखंडता की बात करते हैं, लोकतंत्र की बात करती है बीजेपी, और कुल मिलाकर देखें तो हर वो बात बीजेपी पार्टी में है जो आपकी पार्टी में नहीं है, ये बीजेपी का दावा होता है। तो क्यों ना पाठ पढ़ाया जाए जो कांग्रेस से भी जा रहे हो बीजेपी में, चाहे वो इनेलो से जा रहे हो, जेजेपी से जा रहे हो नेता, क्योंकि आपकी पार्टी की विचारधारा कुछ और थी और बीजेपी की कुछ और है। तो मुख्यमंत्री के लगता है संपर्क ही टूट गया उनसे, बड़ा सवाल ज्यादा हो गया, शायद ज्यादा तंग हो गए वो। ठीक है मकान साहब, आपसे कर पूछ लेता हूँ, बीजेपी की विचारधारा है वो समय समय पर बदलती भी रहती है। पहले ऐसा नहीं था, एक सामाजिक मुद्दा था, हिंदुत्व की बात होती थी, हिंदू की बात होती थी, जोड़ने की बात होती थी, लेकिन जब लगा कि जो रिजल्ट आए हैं वो उनके अनुकूल नहीं है, तो एक छवि खुद की बना दी गई हिंदुत्व की और धीरे धीरे बदल रही है। अब पक्का राष्ट्रवाद और हिंदुत्व ये विचारधारा है। हाँ, जब सत्ता से दूर होता है आदमी तो भगवान को भी याद करता है और नैतिकता को भी याद करता है, परंतु जब सत्ता पास आ जाती है तो उसके बाद लोगों के काम भी करने होते हैं और लोगों को सेटिस्फाई भी करना होता है, तो थोड़ी सी नैतिकता गिर भी जाती है। और जो चुनाव जब आता है तो चुनाव के लिए मुद्दा चाहिए होता है। कई बार आपने काम अच्छे किए होते हैं तो काम के आधार पर चुनाव लड़ देते हैं, कई बार आप देखते हैं कि माहौल ऐसा है कि दूसरी पार्टियां भी काम के नाम पर चुनाव लड़ सकती हैं, तो कोई ना कोई मुद्दा उठाना पड़ता है। अब जो भाजपा में जो चला है, अब लोगों को दूसरे पार्टियों के लोग आ रहे हैं तो उनको पता है भाई भाजपा की लहर है, भाजपा इसमें मजबूत पार्टी है, इसमें जाकर हम चुनाव लड़कर विधानसभा में पहुंच सकते हैं। परंतु कई बार ऐसा होता है कि जो पार्टी में नेता लोग बैठे हैं उनको लगता है कि हमने इतने साल काम किया है और आज भाजपा की लहर है, नए नेता गए हैं दूसरी पार्टियों से, बीजेपी को समझ भी पाएंगे? नहीं समझ पाएंगे, उनका विरोध भी हो सकता है। जैसे मुझे पता है मैं पार्टी में काम कर रहा हूँ और मैं नहीं मिलता है, टिकट के चाव आने पर क्या गुटबाजी होगी? बिल्कुल समझाने के लिए ऐसा मुख्यमंत्री ने कहा कि अगर आप सोच रहे हैं ऐसा तो सोच छोड़ दीजिए आप। ये नहीं, जब कदावर नेता आता है तो उसको आप स्टेज पर भी बिठाओगे जब आपको पता है ये जो इस पार्टी का नेता है ये चुनाव जीत भी सकता है, भले वो अपनी पार्टी में, जिसका हमारी पार्टी में आएगी तो ज्यादा चांसेस है, परंतु जो आपकी पार्टी में भाजपा की लहर में जीतने की क्षमता रखता है वो अवश्य नाराज होगा। और कई बार मुख्यमंत्री या कुछ पार्टी में विरोध होता है तो उसको रोकने के लिए जो मुख्यमंत्री जी ने बात कही है वो बिल्कुल सही है और उसका मैं समर्थन करता हूँ। ठीक है जेडी साहब, समय की कमी है, इनकी प्रतिक्रिया के साथ आपके पास आता हूं क्योंकि पहले आपसे संपर्क टूट गया था। मैं ये कह रहा था कि बीजेपी की जो विचारधारा है वो तमाम तरह की ऐसी है जो बीजेपी दावा करती है कि सब बात हम में है, राष्ट्रवाद की बात है और हम राष्ट्रीय अखंडता की बात करते हैं, हम सबको साथ लेकर चलते हैं, लेकिन कांग्रेस में ये नहीं है। और कांग्रेस के जो नेता आते हैं बीजेपी में उनको हम सिखाते हैं कि आखिरकार एक पार्टी और एक संगठन होता क्या है। तो इसमें क्या दिक्कत है अगर मुख्यमंत्री ने ऐसा कह दिया है? देखिए कमल जी, हमें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे को तो एक चीज नहीं समझ में आती कि जैसे दो सगे भाई हैं
वो कभी आपस में ये नहीं कहते कि मेरे भाई मैं तुझे बहुत प्यार करता हूँ। वो रोज कहते हैं क्या? दिखता है, प्रेम दिखता है। अगर राष्ट्र प्रेम होता है तो वो दिखता है, और जिनमें नहीं होता, किसी ने बहुत, एक समझदार आदमी ने बोला है कि अगर चोर जो है वो चिल्ला चिल्ला करके बोलेगा तो वो झूठ को भी सच बना सकता है। तो अभी इनकी जो स्थिति है वो ये है, एक राष्ट्रभक्ति केवल नाम की है, सारा प्रदेश जानता है, सारा देश जानता है, और इसके अंदर कोई दुराया नहीं है कि लोगों ने इस बात को आकर के इनको सत्ता भी दी, और इनको पता है इस वीक पॉइंट का कि हम राष्ट्रभक्ति की बात करते रहो और उसकी आड़ में चाहे एयरपोर्ट बेच दो, चाहे रेलवे बेच दो, चाहे कहाँ रेलवे बेची सर? ईस्ट इंडिया एयरपोर्ट कहाँ बेचा? इस समय ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं है। अगर ईस्ट इंडिया कंपनी होती है सारा देश दोबारा बेच देते हैं इनका। ये तो फिर से आजादी की लड़ाई लड़ेंगे आप, जैसे कि आप कहते हैं आप नहीं लड़ी आजादी की लड़ाई? आजादी की लड़ाई लड़ने की मूड में है क्या? हमारे बुजुर्गों ने आजादी की लड़ाई लड़ी है, और हम आप दोबारा इस देश को ये गुलाम कर रखा है इन्होंने, और हम जंजीरों को छुड़वाएंगे और जनता को बताएंगे, महसूस करवाएंगे कि सच्चे जो देशभक्त होते हैं वो फांसी चढ़ते हैं, ना कि वो चिल्लाते हैं गली कूचों में। ठीक है, समय की कमी है सर, आपको बीच में रोकूंगा भाग सिंह जी, कम समय में, क्योंकि सबके पास जाना है मुझे अंतिम प्रतिक्रिया लेने के लिए। देखिए, जो अभी दल बदल की प्रक्रिया पर बात आपकी हुई थी, तो मैं ये कहते हैं कि बाद में बहुत अच्छे लगने लग जाते हैं। जिस प्रकार से मुकुल राय जी थे, चिटफंड घोटाले का मेन आरोपी हमेशा मानते हैं, लेकिन जब वो भारतीय जनता पार्टी में सभी आरोप मुक्त, वैसे तृणमूल के कई सांसद आरोप मुक्त हो जाते हैं जी। क्लियर स्वच्छ छवि हरियाणा में ले लीजिए, चाहे रमेश कौशिक जी हों, चाहे रविंदरजीत जी हों, चाहे धर्मवीर जी हों, जितने भी ये सांसद हैं, अरविंद शर्मा जी लास्ट में आए हैं, ये सिर्फ ऐसे ही हायर कर बनाए गए। भारतीय जनता पार्टी भी इतने कोई नेता नहीं थे। मैं एक जरूर बात करना चाहता हूँ, यहाँ पे लास्ट में शब्द में आया था कि यहाँ पे चर्चा चलिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की। देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। मेरा अपना मानना है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक राष्ट्रवादी विचारधारा है जो देश की उन्नति की बात करता है हमेशा। उसके अंदर कहीं भी कोई दो राय मुझे नहीं लगी कि वो देशभक्ति की भावना जागृत करना, वंदे मातरम, राष्ट्रगान गाना बहुत बढ़िया तरीका है उसमें, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो शेडो के अंदर उसका नाम लेकर, सहारा लेकर करती है, वहां छद्म राष्ट्रवाद है, वहां स्वार्थ है। आरएसएस निस्वार्थ काम करता है और भारतीय जनता पार्टी स्वार्थ, इस पर जवाब दीजिए, स्वार्थ लेकर काम करता है। ये है, ये मैं गहराई से देख इस चर्चा में। दुल साहब देखिए, सीधी बात है, यदि वंदे मातरम कहने से वोट मिलते हैं तो मुझे बड़ी हैरानी होती है कि कांग्रेस क्यों नहीं लेती उससे। मुझे हैरानी नहीं होती कि जेजेपी क्यों नहीं लेती, इनेलो क्यों नहीं लेती। दिक्कत ये है कि लोग बीजेपी को वोट दे रहे हैं, इनसे ये बात समझ में नहीं आ रही। अब इन्होंने कहा 58% आज के हरियाणा के इतिहास में सबसे ज्यादा बड़ी मैंडेट 58% वोट के साथ में हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी ने 10 सीट जीती है। उसको भी ये उसको अंडर एस्टिमेट इग्नोर कर रहे हैं, तो बड़ी दिक्कत वाली बात है। सतबीर जी के पास जाना चाहूंगा। सतबीर जी, अंतिम प्रतिक्रिया आपके सर, घर खाली हो रहे हैं आपके। देखिए ये तो कोई बात नहीं है, मुख्यमंत्री साहब कहते हैं। छोड़िए, अब बात यह है, वो जो चुनाव लड़ा गया था, जहाँ दुल साहब उसकी बात कर रहे हैं, वो जो जनादेश आया था उसके ग्राउंड और थे, वो जिस मुद्दों पर लड़ा गया दिन बात है। अब जो बात है, जी हाँ, जहाँ आप खड़े हैं विधानसभा के चुनाव की जब हम बात कर रहे हैं, यहाँ स्थानीय मुद्दे हैं और लोकल मुद्दे हैं, और जो फेलियर रही है भाजपा की उस पर चुनाव लड़ा जाएगा, और जो दूसरी पार्टी की जो परिस्थितियां हैं उनको बीच में रख के चुनाव लड़ा जाएगा। और जितना भी सारा कुछ ये झूठ का पुलंदा लेके चल रहे हैं, वहां तो चल गया था, अब नहीं चलेगा। वहां तो ये था, कांग्रेस, राहुल गांधी और उसके बीच में थी ये बात, चल गई। चलो, हमारी भी पार्टी के, हमारे भी जो कांग्रेस के जो खिलाफ जो बात करने वाले लोग थे, सारे भाजपा के खिलाफ लग गए, सारे लग गए। लेकिन अब जो पॉइंट है, कितना एक्सपीरियंस है, 4 साल के मुख्यमंत्री, अभी जो बात राजनीतिक क्या तो सर्वे अनएम्प्लॉयमेंट की जो बात है, अनएम्प्लॉयमेंट 45 साल में हाईएस्ट रेट है, हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट का, और किसानों की जो पोजीशन है कमर तोड़ी गई है, उसका यही मुद्दे आप उठाएं, इन मुद्दों को रखें और चुनाव में ले जाएं, जबकि विचारधारा के बाद मुख्यमंत्री कर रहे हैं कि हम सबका साथ सबका विकास लेकर चलते हैं और इसी पर हम चुनाव लड़ेंगे, और सभी जो नए नेताएं हैं उनको भी हम समझाने का प्रयास करेंगे, ये मुख्यमंत्री का कहना था। लेकिन इस पर भी सवाल विपक्ष उठाता है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का, आप चर्चा में जुड़े और इस पर चर्चा की गई। और विचारधारा कब तक समझेंगे ये तो नए नेताओं पर डिपेंड करता है जो कि बीजेपी में गए, लेकिन इतना जरूर है कि मुख्यमंत्री ने साफ कर दिया है कि बीजेपी को समझो, तब जाकर आगे का आपका जो भी करियर बीजेपी में है वो तय होगा। नमस्कार।